एक बजट रेंज है। यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे 1660 सुपर 4 कार्ड्स BTC 250 प्रो मदरबोर्ड। इसमें 12 पार्ट लग सकते हैं। इसमें i3 मैंने 6 जनरेशन लगाया है, साथ में 850 वाट का पावर सप्लाई, एक 8 GB की रैम लगाई है कॉर्सर की, और मैंने यूज़ करा एक WD की SSD 120 GB की। ये मेरा रिग बिल्ड हो चुका है। एंड यहाँ पे मैंने 2 PCI से डायरेक्ट PCI से मैंने 2 कार्ड्स को कनेक्ट करा है, और यहाँ पे 2 स्प्लिटर से मैंने ये 2 कार्ड्स को कनेक्ट करा है। बाकी मैं आपको भी दिखाता हूँ कि ये रिग कितना हैश प्रोवाइड कर रहा है और कितना आपको ये पर डे इथेरियम प्रोवाइड करेगा, एंड आपको कितना प्रॉफिट होगा पर डे। मैं आपको भी दिखाता हूँ। 123 हैश रेट पे 0.0038 इथेरियम पर डे जनरेट करके दे रहा है, एंड प्रॉफिट इसका $7.17 पर डे यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट कर रहा है। ये 1660 सुपर का रेट। बाकी मैं आपको भी दिखा देता हूँ कि ये कितना हैश हमें अभी दे रहा है। फिर अभी हमें 122 हैश रेट तक अभी हमें ये रिग दे रहा है, एंड 324 वाट्स पुल कर रहा है ये 4 कार्ड्स। इसमें 3 माइक्रॉन के कार्ड्स हैं एंड एक हाइनेक्स का कार्ड है। तो 31 की हैश रेट पर हाइनेक्स का कार्ड माइन कर रहा है 31 प्लस पे, एंड बाकी सारे कार्ड्स हैं वो माइक्रॉन के कार्ड्स हैं, वो 30.5 की हैश रेट पे हमें माइन कर रहे हैं।